क्या आप भी परेशान हो कान नाक गले की प्रॉब्लम से? या आप हैं परेशान पुरानी खांसी, पुराना बुखार, दमा या निमोनिया से? या है आपको कोई स्किन प्रॉब्लम? इनका सोल्यूशन है अंडर वन रूफ। आने वाली 9 नवंबर को लगने जाना है टोहाना के पारुल हॉस्पिटल में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कैंप, क्योंकि इस कैंप में डॉक्टर मनीष बंसल नाक कान गले की, डॉक्टर पारुल गोयल स्किन की सभी प्रॉब्लम जैसे हाइड्रा फेशियल, मेडी फेशियल, हेयर ट्रांसप्लांट और लेजर जैसे ट्रीटमेंट पर दे रहे हैं 15% तक का ऑफ। एंड आल्सो डॉक्टर आजाद सिंह भी, जो कि सर्वोदय हॉस्पिटल से इस कैंप में अपनी सेवाओं के लिए आ रहे हैं। पुरानी खांसी, नमूनिया, पुराना बुखार या फेफड़ों की किसी भी प्रॉब्लम से परेशान हो तो इस कैंप में जरूर पहुंचे। कैंप है आने वाली 9 नवंबर दिन रविवार सुबह 10 बजे से 2 बजे तक, जहां पर ओपीडी बिल्कुल फ्री और लैब जांच पर 15% तक का ऑफ मिल रहा है। अरे लोकेशन तो बताओ। लोकेशन पारुल हॉस्पिटल टोहाना।